श्री गिरिराज धरण की जय। ये वाजेंद्र शिला है। यहाँ ठाकुर जी जब गान करते थे और सब गोपियों के संग नृत्य करते थे तो उस समय सब सुविधाओं तो थी, सब वो तो कुछ भी कर सकते, लेकिन ब्रजवासी गिरिराज जी की शिला को ही बजाने लग जाते थे तो उसमें से अनेक प्रकार की ध्वनि निकलती थी। तो ये वाजनी शिला देखिए, देखो यहाँ नहीं बज रहा है, देखो देखो यहाँ देखिए। गिरधर मुखिया जी को जानते होंगे ना? कौन है? चलिएगा मैं